मगर कुछ काफिर लोग इस बात पर एतराज़ करते हैं कि मुसलमान जानवरों को ज़बह करते वक्त गलत तरीका इस्तेमाल करते हैं। इससे मुताल्लिक जब एक शख्स डॉक्टर जाकिर नाइक साहब से सवाल करने आता है तो कहता है कि मुसलमान हजरात एक जानवर को अजियतें दे देकर आहिस्ता आहिस्ता और दर्द अंगेज़ तरीके से इतने बेरहमाना अंदाज में क्यों ज़बह करते हैं। तो डॉक्टर जाकिर नाइक साहब पहले उसका सवाल दोहराते हैं। डॉक्टर जाकिर नाइक साहब जवाब में मुस्कुराते हुए कहते हैं कि भाई साहब, आपका मतलब ये है कि एक ही झटके से गर्दन क्यों नहीं उड़ा देते, आहिस्ता आहिस्ता छुरी फेर कर जानवर को तकलीफ देकर क्यों मारते हैं। He is convinced by all the, I mean to say, what misconceptions regarding Islam was there. He's accepted that it is a misconception. So he is not only convinced by his last point, that is ruthlessly killing of a goat during Bakrid. If I heard your question correctly, your professor wants to